आप छोटे बच्चों को दवाएं पिला नहीं सकते, इसलिए डॉक्टर्स रेकमेंड करते हैं कि आप उन्हें नेबुलाइज करें। नेबुलाइजर मिस्ट की फॉर्म में दवा को लंग्स तक पहुंचाता है, जहां उसकी सबसे ज्यादा जरूरत होती है। ये दवा को छोटे छोटे पार्टिकल्स में ब्रेक कर लेता है ताकि बच्चे इसको आसानी से इनहेल कर सकें। पोर्टेबल नेबुलाइजर का फायदा ये है कि आप उसके साथ ट्रैवल भी कर सकते हैं। इस वाले मॉडल में रिचार्जेबल बैटरी है, 2 मास्क हैं, एक बच्चों का और एक बड़ों का, 2 स्पीड सेटिंग्स हैं और एक इजी टू फिल मेडिकेशन कप है। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी जबरदस्त है। इट इज इजी टू सेट अप और इसकी आवाज बिल्कुल ना होने के बराबर है।